प्यारे दोस्तों, आज माशाल्लाह हमारे पास एक मेहमान आए हैं तो किसी तारुफ के तो मुताज नहीं है, तो वो अपनी ज़बानी बताएंगे कहाँ से आए हैं। तो इनका हमारा सौदा हुआ है माशाल्लाह ये पत्थरों का। ये देरा गाजी खां मोहम्मद मंडी पे अल्हम्दुलिल्लाह हमारी मुलाकात हुई है भाई से। तो बाकी ये भाई की ज़बानी सुनते हैं। दिन भी आप बताएं कहाँ से आए और आज तक कहाँ परचेज हुए हैं। मैं मंडी कॉलोनी से आया हूँ, शरीफ है भाई खान से मिलकर बहुत अच्छा लगा। तो पहली दफ़ा ही हम इधर आया तेरा गाजी खान और इनसे माल परचेज किया और बहुत प्यार इन्होंने दिया है, इनका शुक्रिया। इंशाल्लाह बाद में मुलाकात। उधर पैर कहाँ से आप रहते हो? मैं यूरोप दिल्ली में रहता हूँ, अभी आया। हमारी वीडियो भी देखते हैं ना? आपकी वीडियो है इरफान मलक गोल्ड फार्म डेरा गाजी खान। अच्छा, बकरी आपने दिखाया जो आपने ली है ना, ये इधर आ जाए रेलवे जानवर बेसिकली अल्हम्दुलिल्लाह पूरे पाकिस्तान से दोस्त आते हैं, चाहे आप यूरोप में बैठे हो, एशिया में किसी मुल्क में, अल्हम्दुलिल्लाह। बाकी आपने प्यारे दोस्तों पूरी पाकिस्तान का एतमाद है, बड़ी चीज़ एतमाद है मेरे दोस्तों। इसलिए या जैन भाई जो है ना, एतमाद के ऊपर है। आप भी अगर एतमाद करेंगे इंशाअल्लाह अज़ीज़ बेहतर पाएंगे। बाकी इंशाअल्लाह जो ये भाई बता रहे हैं ना जैन भाई आप ये बता दीजिए ये मसला नहीं हुआ आने में, कोई दुश्वारी नहीं बता सकते आप? हम कल के आए हुए हैं, रात इधर ही ठहरे हैं। अच्छा जी, ये कोई मसला नहीं है, बहुत अच्छी मेहमान किया, खाना दिया, रहश दिया, सब कुछ दिया, कोई मसला नहीं। बाकी इंशाअल्लाह ताला आप दोस्त भी आए, रिस्पॉन्ड मिलेगा, इज्जत मिलेगी आपको। अच्छे तो अच्छे जानवर चाहिए इंशाअल्लाह अज़ीज़। मलिक इरफान गोल्ड फार्म की तरफ से मिलते जो है ना मिलेंगे और इंशाअल्लाह आप एतमाद करेंगे। मैंने पहले बताया ये बेहतर पाएंगे। ठीक है मेरे दोस्तों, ओके, अल्लाह जी। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। उम्मीद करता हूँ मेरे तमाम दोस्त आप खैर खैरियत से होंगे। मेरे प्यारे दोस्तों, आप जहाँ भी होंगे अल्लाह ताला की हिफ्ज़ व मान में होंगे। प्यारे दोस्तों, आज ये माशाल्लाह बब्बर शेर जो आप बकरे देख रहे हो खूबसूरत, अल्हम्दुलिल्लाह ये हैदराबाद मुकेश कुमार के पास माशाल्लाह ये कार्गो के हम भिजवा रहे हैं। तो प्यारे दोस्तों, कार्गो सर्विस मलिक इरफान गोल्ड फार्म बाएतमाद इदारा है। तो अगर आप दोस्त भी कार्गो के ज़रिए माशाल्लाह जानवर मंगवाना चाहते हो तो अल्हम्दुलिल्लाह आप दोस्त कार्गो पूरे पाकिस्तान में अवेलेबल है, या आप खुद आना चाहते हो मलिक इरफान गोल्ड फार्म, ये पाकिस्तान का एक बड़ा एतमाद है माशाल्लाह। प्यारे दोस्तों, इंशाअल्लाह अज़ीज़ जिस तरह ये मुकेश कुमार साहब, ये आप अल्हम्दुलिल्लाह आप अपने जानवर चेक कर ले। मैं जो अभी ये चैंची आगे मेरे पास ये गाड़ी में लोड करते हैं चैंची, और चैंची के बाद आगे हम बस के जरिए माशाल्लाह ये बकरे भिजवाएंगे। ये भी दिखाए हैं माशाल्लाह ये जानवर, ये टोटल ये उन्होंने 4 बकरे अल्हम्दुलिल्लाह दिखाए, हम जब दिखाए हमसे जो है ना लिए थे, तो उनका हमारा सौदा हुआ है। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने पैसे भी ऑनलाइन सारे करा दिए। असल चीज़ एतमाद है मेरे दोस्तों। मुकेश कुमार साहब आपने एतमाद किया इंशाअल्लाह अज़ीज़। ये आपके जानवर हम भरपूर तरीके के साथ इंशाअल्लाह ताला आपके साथ तामुन भी करेंगे, और आपको इंशाअल्लाह अज़ीज़ जितने जानवर चाहिए तो इंशाअल्लाह अज़ीज़ आपको मिलेंगे। और पहले भी उन्होंने माशाल्लाह जानवर मंगवाए थे। तो बाकी माशाल्लाह ये चैची में लोड कर दिए, तो आगे इदरीस भाई जाएगा, वो बस के अल्हम्दुलिल्लाह लोड कर देगा। ये अल्हम्दुलिल्लाह ये आप देख सकते हो मेरा बोर्ड लगा हुआ, रोड के ऊपर ही फार्म है। लेकिन जो मेन रोड है ना, तो जो कराची रोड जाता है वो 1 किलोमीटर के फासले के ऊपर माशाल्लाह जो रोड है, हम लोड वहाँ से करा के तो इंशाअल्लाह ताला ये इदरीस भाई जा रहा है। भाई हमारा छोटे भाई ये रक्शे के ऊपर हम ये यहाँ से लोड करा के जा रहे हैं। तो बाकी आपने दुआ करनी है हमारे जो है ना जो भाई के पास जा रहे हैं, तो अल्लाह पाक उनके नसीब करे। ओके प्यारे दोस्तों, अल्लाह।